अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। आज मैं अचारी चिकन बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मुझे इन मसालों की ज़रूरत है। चलिए शुरू करते हैं। 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून पापरिका पाउडर, 1 टीस्पून लहसुन, हाफ टीस्पून अदरक, हाफ टीस्पून कुटी मिर्च, 1 टेबलस्पून योगर्ट, 1 टमाटर कटे हुए, हाफ कैप्सिकम कटी हुई, 7 to 8 चिली, 1 फुल चिकन कटी हुई, अनियन कटा हुआ, 1 टीस्पून अचारी मसाला, गार्निश के लिए धनिया पत्ती, हाफ टी स्पून पचफोड़न, ये 1 लेमन है, गार्निश के लिए लाल मिर्च, 5 to 6 टेबलस्पून ऑयल। अचारी मसाला में 3 टीस्पून मसाला में 1 लेमन डालना है और कटे कटे छोटे कैप्सिकम डालने हैं। आप ज़्यादा कैप्सिकम नहीं, थोड़े से कैप्सिकम डाल दें, मिक्स कर दें सबको। हाफ से भी कम कैप्सिकम डालना है। ये हमको मिर्च के अंदर डालना है, ग्रीन मिर्च के अंदर इसे भरना है। इस मिर्च में मसाले इसी तरह भर देने हैं। इसमें मसाला डाल दें, इसमें अनियन डाल दें, जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो उसे चलाते रहें। ऑलमोस्ट गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इसमें अब चिकन डालते हैं। इसे कुछ देर का सुखाएं, पानी इसका सुखाएं तो चिकन के पानी सूख जाएंगे। अच्छी तरह भूनना है। ये अच्छी तरह ड्राई हो गए, इससे वो मज़े में टेस्ट आ जाते हैं, मज़ा अच्छा हो जाता है। ज़्यादा अच्छे तरह भूनने से मज़ा अच्छा हो जाता है। इसमें टमाटर को देके भूनना। टमाटर भी ऑलमोस्ट गल चुके हैं। अब इसमें दही डाल दें। सभी मसाले डालने हैं। कुटी मिर्च डालने हैं आधी चमची अदरक डालना है, 1 चमची लहसुन डालना है, 1 चमची पापरिका पाउडर डालना है और 1 चमची नमक डालना है और इसे मिक्स करना है। इसमें टेस्ट लाने के लिए 1 टीस्पून अचारी मसाला डालना है। इसे अच्छी तरह भूनते। नमक चाहें तो आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। पानी डाल देंगे। पानी से हमेशा मज़ा आता है क्योंकि वो भुनाता है अच्छी तरह से। थोड़ी देर के लिए इसे कवर कर लें। कर दिया, इसे ओपन करके देखें।
फिर कवर कर दें। कम से कम 7 to 8 मिनट्स करें, मीडियम आंच। ऑलमोस्ट 10 मिनट्स हो गया। फ्लेम थोड़ा हाई कर दें और अब चेक करते हैं। चिकन ऑलमोस्ट गल गई है। थोड़ा अब मीडियम आंच कर दें लो, और ये चिली डालना है और फिर उसको 2 to 3 मिनट्स कवर कर लें, थोड़ा सा सॉफ्ट होने के लिए चिली। और फ्लेम मीडियम रखें, कवर करके लो आंच रखें। हमने हरी मिर्च डालकर इसे करीब 5 to 7 मिनट्स रखा है कि वो हरी मिर्च थोड़ी गल जाए, मोटी वाली मिर्च। और आंच हमने लो कर दिया। 5 मिनट्स हो गए हैं। अब इसे देखते हैं, रेडी है, ऑलमोस्ट रेडी है। इसे थोड़ा सा पानी देके मिक्स कर लें। चलिए, हमारा ये रेडी हो गया है। अब इसे हम सर्व करते हैं और हम कुकर अभी बंद करते हैं। अभी इसे गार्निश करना है। इसे रोटी के साथ, नान के साथ या चावल के साथ सर्व करें।